होता है। अरे यार ये कोई रोड सेंस है इन सालों में, चूतिए तेरी लीड लगा लेना क्योंकि गालियां मेरे व्लॉग में होती हैं भाई। मर्सिडीज से रेस चल रही है भाई। चौदह ऐसी जगह पे लिया है या कंडा थपर है। और मेरे को ऐसा लग रहा है कि बाइक में से सुबह सुबह आवाज़ और ज़्यादा आती है भाई, गूंजती आवाज़ यार। ओए ओए रुक जाइयो। ओहो हो, ये हमारे वृंदावन की रोड भाई, चमकती है रातों में चमक। बोलो यमुना मैया की जय, जय जय श्री राधे श्याम। भैया 6 बजने को आ गए पर अंधेरा बहुत है। अरे यार ये कोई रोड सेंस है इन सालों में, चूतिए तेरी माँ की, कोई रोड सेंस नहीं है बहनचोद। सुबह सुबह गाली नहीं देना चाहता हूँ यार मैं, बताना इतना बढ़िया मूड, इतना सब कुछ, कोई रोड सेंस नहीं है 1% का भी हमारे इंडिया में भाई साहब। हाई बीम करके अभी चलाएंगे बहनचोद, अभी साला दिन नहीं निकला यार और हम बहनचोद पहले ही पहुंच गए आधी रात में भाई। साला सबको जगाते हुआ जाऊंगा, जो गाड़ी में सो रहा होगा थोड़ी सी रेस लेके सबको जगाऊंगा। बहनचोदो अभी तो दिन ना निकलो, और अगर स्कूल की हैरी होती ना तो भोसड़ी को कोई जग तो नहीं स्कूल का। सब साले डिफॉल्टर है सब, ये साले बनिए बिजनेसमैन कॉल पे, सुबह सुबह कॉल पे। लाइनअप हो गया तैयार, ये छपरी वाली लाइट इसमें लग रही है नीली, ठीक है। तो मेरे से मत बोलना कमेंट्स में कि भाई साहब ऐसे ऐसे बात है तुम्हारी, एक ये, दूसरी ये, तीसरी ये, चौथी ये, पांचवी ये। मेरे पे नाम तो बोले नहीं जाएंगे क्योंकि सुबह सुबह का टाइम है। तो थोड़ी देर भाई साहब यहाँ पे इंतजार किया मोटरसाइकिलों के साथ कि थोड़ा सा दिन निकला है, ज़्यादा जल्दी आ गया एक्साइटमेंट में। और राइड पे हमेशा यही होता है, एक्साइटमेंट में जल्दी आ जाते हैं। तो अब क्या है, चल रहा है, लीड लगा लेना क्योंकि गालियाँ मेरे व्लॉग में होती हैं भाई, ठीक है। लेट्स गो लेट्स गो लेट्स गो, चले। पहले में 70, दूसरे में 100, तीसरे में 120, चौथे में 140, हवा की डायरेक्शन ऐसे है, ऐसे नहीं है। भाई साहब क्या साउंड आ रही है, ओहो हो, मतलब 100 ग्राम खून हर गियर पे बढ़ जाता है यो मान लो। अभी तो खेल रहा हूँ मैं डोमिनार के साथ, खेल रहा हूँ अभी, और खेलना चाहता हूँ मैं, अब निकलना चाहता हूँ मैं। ओ भाई क्या जा रही है यार, व्हाट द फक ब्रो, हाय मेरी जान। पहले गियर में डाल ले, चले। अभी ये 100 किलोमीटर नहीं चली टोटल, और एक्सप्रेस वे पे अभी 70 किलोमीटर नहीं चली है टोटल, और आधी टंकी खाली हो चुकी है। तो इस हिसाब से तुम एवरेज लगा लो इसका। एक इसमें फ़ोन स्टैंड और लगवाना है यार, क्योंकि अब जहाँ हम जा रहे हैं वहाँ की हमें लोकेशन पता नहीं है थोड़ा सा,
तब वो एक आगे जो लीड कर रहा है वो हाथ में फ़ोन रख रखा है उसने। ज़्यादा दूर नहीं है, मुश्किल से 1 किलोमीटर का डिस्टेंस है, पर एक कट वट होंगे ना उसकी वजह से। कहाँ बहनचोद गामन में ले जा रहा हो, गामन की रस्तन में। चोद ऐसी जगह पे लिया है या कंडा थप रहे हैं या रास्ता ना मिल के दे रही या कंडा थप रहे हैं, ऐसी जगह पे आ गई। ये सब भी खा लो, जीरो सब भी खा लो। रैप रैप हरिओम दे रहो। हाँ मल्टीग्रेन ब्रेड जीरिंग। ऑफ रोड भी देख लो। अरे भैंचो लड़ाई हो रही है। ओ तेरी ओ तेरी का ओ तेरी। भैंसन में लड़ाई है भैया, भैंसन में। जान दो भाई, क्योंकि मेरे में एग्जॉस्ट लग रहा है और वो आवाज़ से जानवर परेशान होते हैं। एक वॉक अराउंड दे देता हूँ भाई। देखो ये जन्नत है, ठीक है। ऑल्दो मेरे को वो पसंद नहीं है कावासाकी 6R 10R मेरे को नहीं पसंद, पर ये देखो भाई, ये दिस इज़ कॉल्ड जन्नत भाई। ये मेरे को ये क्रूजिंग, ये BMW ये भी नहीं पसंद भाई, सही बताऊँ तो। ओ हो ये भी नहीं पसंद भाई। ये चीज़ है यार कसम से, देखो भाई। और ये देखो इस साइड, ओ हो भाई क्या प्यारी लग रही है यार। आई अप्रिशिएट एवरी बाइक। Very nice bro, very nice, very nice. जो ये साउंड कर रही है ना, कसम से इसने मेरा दिल जीत लिया। जब सोचो इतनी बड़ी बड़ी बाइकों के सामने इसने मतलब ऑलमोस्ट 18-20 का फर्क होगा भाई। बहुत प्यारी साउंड निकाली है इसने कसम से। गियर में डालो, हल्की हल्की आवाज़, ज़्यादा नहीं आनी चाहिए। नहीं बहुत कर रहा, 10,000 का चालान कटेगा। साइलेंसर निकाले जाएंगे मेरे एग्जॉस्ट। लफड़ा हो गया भाई।